नमस्ते। जयपुर स्टीम एनर्जी आपके लिए लाया है भाप आधारित प्लांट मतलब स्टीम बॉयलर सिस्टम जो आपके काम को आसान और सस्ता बना दे। अगर आप खोया बनाते हैं, मावा, रबड़ी, पनीर, पेठा या डेयरी और खाने पीने के किसी काम से जुड़े हैं, तो ये प्लांट आपके लिए एकदम सही है। ये ज्यादा तेजी से काम करता है, ईंधन की खपत 40 से 60% तक कम कर देता है और सबसे बड़ी बात ये सेफ है और पर्यावरण का भी ध्यान